देखिए 2 जून 2023 को ओडिशा में रेलवे एक्सीडेंट होता है जिसमें 280 लोगों की जान गई और 900 लोग घायल हुए। और वैसा ही सेम एक्सीडेंट पिछले कुछ दिनों में हो जाता। देखिए बात है जम्मू की, जब एक मालगाड़ी का ड्राइवर एक स्टेशन पर मालगाड़ी रोककर चाय पीने लगता है और जो ट्रेन थी वो चालू थी और उसके हैंड ब्रेक नहीं लगा रखे थे और जो ट्रेन थी वो ढलान पे खड़ी थी और ग्रेविटी की वजह से वो लुढ़क गई और धीरे धीरे ये ट्रेन 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ लेती है और इस ट्रेन को 70 किलोमीटर चलने के बाद पंजाब के होशियारपुर में रोका जाता है और फाइनली बहुत बड़ा एक्सीडेंट होते होते बच गया।